तो दोस्तों अगर आप भी एक कंटेंट क्रिएटर हो या मेरी तरह यूट्यूब पर वीडियोस बनाते हो तो आपको कभी ना कभी ऐसे साउंड इफेक्ट की जरूरत तो पड़ी ही होगी। सही पकड़े हैं। लेकिन जब भी हम लोग साउंड इफेक्ट को यूट्यूब पर ढूंढने के लिए जाते हैं तब हमें उसका नाम ही याद नहीं आता और इसके कारण हमें वो साउंड इफेक्ट कभी मिलता ही नहीं है। लेकिन आज की इस वाली वीडियो के बाद तुम्हारे साथ ऐसी चीज कभी नहीं होगी, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए एक ऐसी वेबसाइट लेकर आ चुका हूँ जहाँ पे तुम्हें ऐसे हजारों साउंड इफेक्ट बिल्कुल फ्री में मिलने वाले हैं। और इस वेबसाइट की सबसे खास बात ये है कि यहाँ पे आपको इंडिया के सारे ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट तो मिलेंगे ही मिलेंगे, लेकिन साथ ही साथ आपको बाहर के कंट्री के भी सारे साउंड इफेक्ट मिलेंगे। तो मैंने इस वेबसाइट का नाम पिन कमेंट में दे रखा है, बस तुम लोग मुझे फॉलो कर लो।